चलो आज दोबारा से कर लेते हैं सब्सक्राइबर नेम फूड चैलेंज। यानी कि आज का पूरा दिन मैं खाने वाली हूँ अपनी सब्सक्राइबर के नेम का फूड। सो लेट्स गो। फर्स्ट लेटर से मैंने ले लिए थे डम्पलिंग, जिसे हम मोमोज कहते हैं, और ये खाने में और दिखने में सुपर यमी हो रहे थे। उसके बाद मैंने ले ली थी खट्टी मीठी सी इमली। इमली भी ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। उसके बाद मैंने खाया था समोसा चाट। यहाँ के समोसा चाट ना वर्ल्ड के बेस्ट समोसा चाट होंगे, मैं ये कह सकती हूँ। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हो रहे थे, एकदम मज़ा आ गया था। नेक्स्ट मैंने खाया था हाका नूडल्स, और लास्टली ना मैंने इंजॉय करे थे खट्टे मीठे से अमरूद। एकदम मज़ा आ गया था इन्हें खा के। और मेरी प्यारी सब्सक्राइबर का नाम है दिशा। आप लोग भी जल्दी से कमेंट करो अपना नेम, और नेक्स्ट वीडियो आपके नेम की होगी।